Good morning and Om Shanti to all my kids. I welcome you all in my English literature class. And today we are going to recite new poem. And this poem is all about rain. जी हाँ, ये बारिश के बारे में बताएगा। और जो आप देख रहे हैं कि पिछले कितने दिनों से देहरादून में क्या चल रहा है, बारिश ही चल रही है। एंड आई नो एवरी किड लव्स रेन, इवन आई लव रेन। वो बारिश की बूंदें और वो बहुत अच्छी अच्छी स्मेल और गरम गरम पकौड़े और चाय के साथ हम मज़े करते हैं। सो दिस पोम इज़ ऑल अबाउट रेन। इट इज़ गोइंग टू डिस्कस एंड इट इज़ गोइंग टू टेल यू व्हाट रेन डस। ये पता करेंगे इस पोम में कि किस तरह से बारिश क्या करती है, ज़मीन पे गिर के या हमारे अम्ब्रेला पे गिर के या हमारे रेनकोट पे गिर के वो क्या करते हैं, हमें गीला करते हैं। सो हियर वी आर गोइंग टू रिसाइट द पोम। Rain. The rain is raining all around. It falls on field and tree. It rains on the umbrellas here and on the ships at the sea. Okay. The rain is raining all around. कहने का मतलब है बारिश हर जगह गिरती है, चाहे वो फील्ड हो, चाहे वो पेड़ हो, चाहे वो जो छाता लेके घूमते हैं हम वो हो, या जो शिप होती है सी पे, समुद्र पे, वो हो। हर जगह बारिश की बूंदें गिरती हैं। और अगर हम अम्ब्रेलाज और रेनकोट ना पहने तो अगर वो बारिश की बूंदें हम पे गिरेंगी तो क्या हो जाएंगे, हम लोग भीग जाएंगे। येस, सो द रेन एक्चुअली गिव्स यू अ प्लेजेंट फीलिंग। और रेन आपको वेट करता है। येस, इट मेक्स यू वेट। वो आपको गीला करता है, वो आपको भिगो देता है। क्यों? बिकॉज रेन इज़ अ वाटर, इट्स अ टाइप ऑफ वाटर। सो बेसिकली दिस इज़ अ पोम रिटन बाय रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन, जो डिस्क्राइब करते हैं पूरा रेन के बारे में। लर्न द पोम। थैंक यू। स्टे ब्लेस्ड।